किसानों की एकता जिंदाबाद। अवैध निर्माण कार्य नहीं चलेगा। लोगों के घरों को नुकसान पहुंचाने वाली कंपनी मुर्दाबाद। लोगों के घरों को नुकसान पहुंचाने वाली कंपनी नहीं चलेगी। लोगों के घरों के पास सुरक्षा दीवारें बरसात से पहले लगानी होगी। लोगों के घरों के पास सुरक्षा दीवारें बरसात से पहले लगानी होगी। हिमाचल किसान सभा जिंदाबाद। सदा वाणी ग्राम पंचायत की जनता की एकता जिंदाबाद। सदा वाणी की जनता की एकता जिंदाबाद। ये अवैध निर्माण कार्य नहीं चलेगा। लोगों को परेशान करने वाला निर्माण कार्य नहीं चलेगा। 2 साल से तोड़े गए रास्तों का निर्माण करना होगा। 2 साल से तोड़े गए रास्तों का निर्माण करना होगा। जगदीश जी के घर के लिए पैदा किए खतरे की सुरक्षा से करनी होगी। जगदीश जी के घर को कंपनी के निर्माण द्वारा पैदा किए खतरे की सुरक्षा देनी होगी। निर्माण कंपनी मुर्दाबाद। ये घर को खतरा पैदा करने वाली कंपनी नहीं चलेगी। ये घरों को खतरा पैदा करने वाली कंपनी मुर्दाबाद। जनता की एकता जिंदाबाद। जनता की एकता जिंदाबाद। परसदा वाणी की जनता की एकता जिंदाबाद। हिमाचल किसान सभा जिंदाबाद। चौथरा से लेकर पाड़छू तक की जनता की एकता जिंदाबाद। चौथरा से लेकर रियूर तक की जनता की एकता जिंदाबाद। बराबर ही शॉर्टकट है इतना ऊपर इतना जहाँ 4 किलोमीटर कोठी आऊंगी टर्न ऊपर को पक्का बच्चा बड़ा खराब है यार। रोज जहाँ तेन रोज गड्डियाँ तीनों रास्ता भाई पारी में बाइक कब रे 4 किलोमीटर पार ना शॉर्टकट कौन पर खदने बने और क्यों उतरी आना पर खदो ऑर्डर वाला पर ऊपर यस नहीं होगी ये दिन पूरा चला हां लोगों के घरों के पास चंगे लगाने होंगे। लोगों के घरों के पास बरसात से पहले डंगे लगाने होंगे। ये भाई धर्मपुर निकला किसी मंत्रालय शॉर्टकट